family, welcome to Rishi Morav Vlogs. Rishi Morav, नहीं, Rishi Morav Vlogs. अब आप ये सोच रहे होंगे कि रिमोरव कहाँ है? हमेशा की तरह बहुत लेट हैं, तैयार हो रहे हैं, तैयार तो ऐसे हो रहे हैं कि जैसे पता नहीं किसी की शादी में जाना हो। पर कोई बात नहीं, हम वेट कर रहे हैं। क्योंकि मैं वेट कर रही थी तो मैंने सोचा मैं ही क्यों ना आज का ब्लॉग स्टार्ट कर दूं। आप लोग ऑलरेडी इतना वेट कर चुके हैं, अब और क्यों वेट करवाना। Meanwhile. चलो यार जल्दी कर लो। याद है ऋषि, तुझे एक सपना आया था? मेरे सपने मुझे रोज ही आते। कौन सा वाला? अभी जो आया था, अभी जो रिसेंट आया था, ये जो हमारे ब्लॉग में कर रहा था। सॉरी यार, उसके लिए नहीं करूंगा, नहीं लूंगा सपने। सुन लो, नहीं, सपने देखो, नहीं, सपने देखना बहुत अच्छा होता है ऋषि, तभी वो पूरे होते हैं। मैं तो कहती हूँ तू रोज ऐसे सपने देख। सपने पूरे हो गए हैं। क्या बात कर? शाहरुख खान तेरा सपना पूरा। अरे शाहरुख खान नहीं, श ही आ रही है। शिवांगी जोशी। शिवांगी जोशी आ रही है। याद है उस दिन आपने सपना देखा था, हम आपको मार के बाहर चले गए थे। तेरी बहन आ रही है ऋषि। तेरी बहन होगी। कहा था ना, मैंने कहा था कि एक न एक दिन, मुझे आज भी वो दिन याद है कि अगर मैं सही सही सपने देखूंगा, अगर सोच ऊंची रखूंगा तभी ऊंचा पहुंच पाऊंगा, वरना थोड़ा। अगर ऐसे सपने देखोगे तो अगली बार पूरे नहीं होंगे। ऐसे तमीज से बोला करो। यहाँ पे बड़े बड़े गेस्ट आते हैं, देसीपन दिखा देते हैं अपना। और तू ऐसे उछल के बिहेव करेगा, वो भाग जाएगी। कंट्रोल करो। कैसे लोगे? एक्साइटमेंट कंट्रोल। ओके, कंट्रोल। खुश होना है, इतना नहीं कि अगली सांस धीरे सांस मेंटेन करो। चेस्ट आउट। सुनाई नहीं देनी चाहिए सांस। चेस्ट आउट, शोल्डर्स डाउन, बटन फटने वाला है। नोज अप। वेरी नोज। ये मुझे तो फुतूर लग रहा है। आईब्रोज अप। लिप्स ओपन। तो गाइस सच्ची में आ रही है वो। सीरियसली वो आ रही है, एंड इनफैक्ट वो आ चुकी है। हम लोग थोड़ा लेट है तो वो ऑलरेडी अपनी कैमरा लेके शुरू हो चुकी क्या है। बात कर? तो फिर चलो गाइस चलते हैं, करने तो आइए, थोड़ा टाइम लेने दो। यार ये इसकी हम अपने एक्साइटमेंट। स्टार्ट दिखाएं। हम स्टार्ट लेट जाएंगे। ओहो, लेट कहाँ लेट जाएंगे? यार ये अपनी एक्साइटमेंट तो खत्म नहीं कर पा रहा ओके है। सॉरी यार, who's this? शिवांगी? Yes. Who's शिवांगी? नहीं इतना नहीं यार। नॉर्मल रफाली, मुझे पता है हम दोनों ज्यादा खुश हैं। ओके, but हमको कंट्रोल दिखाना नहीं है। दिखाना। हाउ अबाउट दिस? हाय शिवांगी, हाउ आर यू? दिस इज बेटर। बेटर। ओके, ठीक है। डर के भाग जाएगी। प्यार से। हाँ, थोड़ा प्यार से। हेलो शिवांगी, हाउ आर यू? आई थिंक मतलब तुझे साइड करके आगे बढ़ जाएगी। ये तैयार हो हाय चुके हैं। शिवांगी, हाउ आर यू? ये वही करेंगे वही करेगा जो करना है। लेट्स गो। Let's go. Let's go. शिवांगी जोशी। लेट्स रॉकेट। वी आर कमिंग। अब बोल दे क्या बोलना नहीं, है। मतलब मैं वही कहना था कि जोश तैयार रखे आप। ठीक है। वेलकम टू ऋषि मोरव व्लॉग्स। और ये जो आज हम करने जा रहे हैं, ये तो मोस्ट रिक्वेस्टेड चैलेंज नहीं है। लेकिन इससे पहले मैं बता देना चाहता हूँ, आपको पता है शिवांगी जी निकलता है। अरे बाबा, मोस्ट रिक्वेस्टेड इंसान आया हमारे पास। और शिवांगी- ये इंसान जो फीमेल है। शिवांगी, इससे जस्ट पहले वाले वीडियो में ऐसा था कि इनको कुछ सपना सा है, वो सपना सच हो गया। और ये बोल रहे थे वो लड़की आएगी, हमारे पास आएगी। मैंने बोला बिल्कुल आएगी। नहीं आई थी। वो बहुत बड़ी स्टार है, हम भी स्टार है। हमारे स्टार मैच नहीं करते। आप एक स्टार हाँ। हम भी स्टार Exactly. हैं, और स्टार एक दिन मिलते हैं। तो आपका आना यहाँ लिखा था और हम बहुत खुश हुए आप आए। मैं इनको बोल रहा था आएगी, ये मानने को तैयार है। मैं भी इसे बोल रही थी। ये बोल रहे थे वो आ ही नहीं सकती। मैंने बोला क्यों नहीं आ सकती? अच्छी दोस्त है, अच्छी लड़की है, आएगी यार, बुलाएंगे तो आएगी। वही तो बोल रहा था, आई ना। वही तो मैंने भी बोला था हाँ। ना, मुझे तो बोलने दे। हाँ। मैंने भी तो बोला था कि ये आएगी। ऐसी बातें बोल मत तू, क्यों कोई आके तुझे मार देगा। क्या यार, ये नहीं हो सकता है भाई। हाँ जी, तो आप मुझे ये बताइए कि आपको ऐसा क्यों लग रहा था कि मैं नहीं आऊंगी? नहीं देखिए, आप आएंगी तभी तो सपने में आई। तो ये झूठ बोल रहे हैं, एक नंबर के निकम्मे। नहीं, ये लड़की तो चलो अच्छी है, ये मैं भी 2-3 थप्पड़ मार देती है। मेजॉरिटी विंस। तो गाइस, आज हम लोग करने जा रहे हैं एक ऐसा चैलेंज जो कुछ नए तरीके का है। हमने काफी दिमाग लगाया, हमें लगा कि वो बहुत ही फन होने वाला है, क्योंकि हमारे साथ एक स्पेशल गेस्ट शिवांगी जोशी। Special guest. तो आप एक्सप्लेन करना चाहेंगे या आप एक्सप्लेन कीजिए?
यार मैं नहीं करूंगी, ये कर। आप एक्सपीरियंस आप अपने देखते हो, आप दिखाओ। नहीं, आज हमारी शिवांगी करे। चलो नहीं आप ही कीजिए। चलो टिप निकाल, इसमें तो है ही नहीं। यार खत्म करो यार। तो आज हम करने जा रहे हैं साउंड इफेक्ट्स चैलेंज। Alright guys, तो ये जो साउंड इफेक्ट चैलेंज है ये बड़ा सिंपल है। इसमें 3 लेवल्स होने वाले हैं, लेकिन आज कुछ डिफरेंट इस तरीके से होने वाला Yes. है कि आज बॉयज वर्सेस गर्ल्स होने वाला है। जो हम बहुत टाइम से प्लान कर रहे थे, लेकिन 2 लड़कियां नहीं मिल रही थी हमें। हाँ। और शिवांगी से अच्छी कौन सी लड़की मिल सकती थी जो मो को पेयर करे अपने साथ। सो दोनों लड़कियां एक तरफ और हम दोनों एक हमें भी तरफ। अभी पता चला ना। बाजी, मैं कमाल की बात है और आपको। कमाल की बात आपने देखी, दोनों टीम ब्लैक एंड व्हाइट। ओके, बट यार नॉट फेयर, तेरे पास सुपर नो हीरो नो, व्हाइट इज वेट, ब्लैक इज डार्क। अरे यार बट तेरे पास सुपर हीरो है यार। यस, तुम्हारे पास सुपर वुमेन है। सुपर वुमेन। तो मैं चाहता हूँ कि शिवांगी जी पहले इस लेडीज पर। सो गाइस, इसमें 3 लेवल होने वाले हैं। पहले लेवल में यानी कि बॉयज और गर्ल्स को चिट्स मिलेंगी। सिर्फ 2 चिट्स हैं और इसमें सिर्फ एक बंदा ना साउंड इफेक्ट निकालेगा, दूसरे को गेस करना है। ओके। ऐसे गेस करते गए और पॉइंट लेते गए। सो गर्ल्स, आर यू रेडी टू लूज? नो, व्हाई? वी आर गोइंग टू विन। Why? लोगों को क्या लगता है? You guys be ready to lose. पाजी, इनको बता दो वो कौन सी जगह है जहां पर काम सच्चाई से पहले आता है। अंडमान निकोबार। डिक्शनरी है। मुझे लगा कोई जगह का नाम बोले। तो देखे कि जैसे कि शिवांगी जी कुछ बोल ही नहीं रही है क्योंकि बहुत टेंस्ड है, ये हारने वाली है। अब शिवांगी जी ही बोली। हेलो हेलो, नहीं हारेंगे हम। ओके, तो पहले लड़कियों को बोलो। लड़कियों, लेडीज चलो। पहले कौन करने वाला है? Okay, Okay. I'll remove the sound. या हाँ। नो, व्हाई Remove- no, I'll guess. You guess. Okay, cool. पाजी चुपचाप। हमें तो बता दो। 30 सेकंड है इनके पास सिर्फ। अरे यार पर ये पूरा कैसे guess कर पाएगी ये ऐसी चीज? बोलो ना, ये तुम्हारा टैलेंट, तुम टैलेंट अब आपके हाथ में ये आई है, हमारी क्या गलती? ओके, रेडी? Okay. 30 सेकंड स्टार्ट्स नाउ। Cat. Boxing. Fighting. 5. 14, 13. Cat fighting. एक पॉइंट ले गए हैं पाजी, हम जीत जाएंगे। अरे अभी और शुरुआत है। Yeah, गेस्ट yeah. को जिता भी देंगे No, तो understood. Yeah. इट्स इजी। अगर ये जीत भी गए, बोल देंगे गेस्ट आया था, जिता दिया। चलो पाजी, मैं है ना, तो तुम लोगों को punishment guess देगा. हाँ, चलो ठीक है। हाँ हाँ नहीं, मैं एक बार देख लेता हूँ। एक तो हमें जो दिखा, हमें दिखा। अब वो तो एक तो जो मिला है ना, अंग्रेज को समझ में नहीं आएगा। मतलब पहला राउंड हम हार गए। अरे यार। बट डोंट लूज द होप। या विद यू आई ऑलवेज लूज। Okay, ready, steady, go. फ्लश। बड़ी अच्छा कर रहा है। बबल्स। 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. No. You can check the flashback. ठीक है, we are not so losers. यार मुझे विश्वास नहीं हुआ, मैंने बता दिया। वो क्या प्रेशर इतना आ गया था लास्ट के कुछ सेकंड में। वो मजाक बहुत उड़ेगा इंग्लिश का। जी करेंगी शिवांगी जी, हम तो जान ले। आज आपकी एक्टिंग का चाहिए तो जुर्मा हमने देखना है। ऑडिशन। Okay, come on, शिवांगी. अरे यार, बिल्कुल सही मिला। इससे बुरा हमारे गेस्ट को मिल नहीं सकता था। 3, आपका 30 सेकंड Two होते हैं अब। Two words. Stomach. आवाज निकालनी, साउंड First word इफेक्ट is है। First word is stomach. नहीं, अब आवाज निकालो। आवाज। अरे आवाज निकालो, चीटिंग होगी। हाँ, आवाज निकालो. Crying. Whining. Stomach. आवाजें निकालो, साउंड इफेक्ट है। You and I कट्टी. What? आवाजें अरे निकालो। आवाज निकालना. अरे हाँ, बड़ी इजी है। Five. चलो आवाज। टाइमर में फालतू में ज्यादा टाइम टाइम अप हो गया। वहाँ चल रहा है 30 अरे सेकंड चल क्या? रहा है। अरे यार. साउंड इफेक्ट। हाँ ये. गौरव, आई कैन गेस दिस। रेडी? तो घर भी जाना है। प्रेशर। Oh, this is simple यार. दिस इज वेरी ओके, यार ये लड़कों को ना बड़े इजी चीज. नहीं अब जो हाथ में आ रहा है कर। बोलो ना भी। खुदी को बोल रहा है 3, 2, 1 go. हेलीकॉप्टर। हाँ, तो हम क्या Please करें? यार, अब जो तुम आ रहा लोग को हमें पनिशमेंट देनी है इसलिए तुम लोग चीटिंग कर नो रहे हो. कोई चीज नहीं। आप भी इजी निकालो। गाइस, लेवल 1 में
री रफ 1 पॉइंट से आगे लेवल 2 में देखते हैं क्या कर लेती है ये। अजी एक हो गया, मतलब लेवल 1 जीत गए। चुप रहो। यार ये तो इजी है। ओके रेडी रेडी। सेकंड वन। कोई मिल गया का जादू आ रहा है। हॉर्न बड़ा लाल में बड़ा हॉर्न है। टाइम पे ध्यान देना। बड़ा You're honking. बस हॉर्न। कोई बात नहीं। लेवल 1 हारे हो आप। यार तो दिख पाजी गया। जीत गए। पाजी देखो, आइस पर अल्लाह के बंदे हंस दे, अल्लाह के बंदे। हमारी किस्मत है कि शायद सिंपल आ रहे हैं। हमारी डिमांड है कि हम तुम्हें एक क्यों? बता के देंगे। यार नहीं, this is not नहीं, fair। यार, ये तुम लोग cheating को है। सब छोटे वो हमारी गलती नहीं, तो आप भी निकालो छोटे छोटे। नहीं के बाद तो तुम लोग क्या देख के निकाल रहे हो नहीं छोटे-छोटे? आज देख लो, आप म्यू डालते हैं, जो आता है निकाल तो लो। कैसे? अरे आप लोग मेरा चैलेंज है, मैं 5 सेकंड में शुरू करवा दूं। 3 2 1 स्लैप। आप ना देखिए। अच्छा हाँ हाँ, आप मुझे देखिए मेरी आंखों में। दे दीजिए। यार ये गलत बात है। यार ये कैसे कर रहे हैं ये ये लोग? मार खानी चाहिए। नो यार Okay. इसी 30 सेकंड्स 30 सेकंड शुरू होते हैं तब। आवाज निकालिए। हाँ, आवाज सही आवाज नहीं है। Sound effects है। It's a TV, okay। आवाज निकाल। हम दिमाग का तड़का हमें अरे यार क्या दम से नहीं, अरे साउंड इफेक्ट sound है। effect। साउंड इफेक्ट चैलेंज साउंड इफेक्ट है। अरे यार हाँ निकली बात। ऐसे ही तो आवाज ही निकाल। It's a big thing. It's a cupboard. It's a आवाज cupboard. निकालो। Is it a Time cupboard? up. Time up बोल दिया अगले ने। What is it? Closet? टाइम अप हो चुका है वो। Cupboard, closet, door shut, door slam. बोल लो। Door pull, door dash, door shut. वो भी देख रहे हैं door close और फिर पता नहीं। आई थिंक डोर क्लोजेस ठीक है। Door close. डोर क्लोजेस ठीक है, बट द प्रॉब्लम इज आपने ले Door लिया, close sound. आपने टाइम इतना ले लिया है कि फैमिली भी बेचारी बैठे हुए देख ली कि ये नहीं दोनों इतना कौन कोई कर रहे टाइम नहीं लिया। हमें इतना अब सब तुम लोग को एक छप करके आते तो मैं क्या करूं? हैं। उनको भी पता नीचे क्लॉक चल रही है हर चैलेंज के बाद। ये आप लोगों ने गेस किया, लेकिन आपने बहुत ज्यादा टाइम लिया, सो वी आर सॉरी। उधर देख। उधर हाँ, क्या? चलो, यार, ये अब क्या आ पूछो। गया? पाजी अब तो कुछ आया Yes, very good. Please next time तू ही निकाल। ऑस्ट्रिच बापू बापू नहीं, बापू बेबी बच्चा बेबी बापू बेबी पापा बेबी And बेबी सेइंग 10 पापा बेबी सेइंग पापा 8 बेबी टेलिंग पापा 7 बेबी सेइंग पापा बेबी स्पीकिंग पापा नो अब फिर चेक 2 सेकंड पहले उन्होंने बोल दिया ट्राइंग बेबी ट्राइंग पापा हो गया। ये कैसे ये बता कैसा लिखा तू बेबी कैसे ट्राइंग किया? पापा यार चीटिंग चल रही है कोई कुछ चीटिंग नहीं तो। चल रही, यू कैन चेक। अभी कहाँ जीते? लेवल 2 भी जीत दो गए। हमें और मजे करने हैं। लेवल 3 हम आपको ऐसे ही जिता देंगे, लेकिन आप नहीं लेवल 3 में आपको डबल पॉइंट मिल जाएंगे अगर आप जीत गए। ये बस हो गया खत्म इतने ही थे। हाँ अरे और खेलना अब है। लेवल 3 बाकी है। जानिए आप वहां देखिए। कैट फाइटिंग हमने नहीं आप कैट- कैमरे में। आपको बेसिकली जैसे कैट फाइटिंग और दूसरा अगर 2 गैस कर जाओगे तो आपका 1 पॉइंट बनता है। Say fast. Oh, it's easy, it's easy. Okay. टाइम स्टार्ट्स नाउ। It's easy. टक टक कड़क। टाइम पे ध्यान दीजिएगा। अनार टक दरवाजा खुला टक। ओ कुकर की सीटी कुकर की सीटी उठ रही है Time. कुकर प्रेशर उन्हें खुद यकीन नहीं हो रहा। पाजी रेडी? पाजी गैस कर जाओगे। डबल पॉइंट है ना? डबल पॉइंट हमें भी डबल मिलेगा, याद रखना। रेडी? तो 3 2 तुम्हारा माइनस होंगे नहीं बोला तो। ये मतलब बॉय को जिताना ही नहीं है। बाइक रेसिंग, बाइक रेसिंग, कार रेसिंग। हमारी क्या गलती है? हमारी क्या गलती है? कितना गया? गलत गया मेरा। तो डबल पॉइंट पे हम फिर आ गए। हाँ ये आप हार गए तो आप हार गए। और ये जीत गए तो जीत आप गए। इधर देखो। नहीं ऐसे कैसे जीत गए? हमने जो जीते वो हम जीत हार गए गए। उधर ही तो जीत देखेंगे। गए। आप इधर। तुम इधर उसकी शादी हो अभी अभी शुरू नहीं करवानी। डोंट चीट। अरे यार इट्स इजी। 30 सेकंड। स्टार्ट स्टार्ट नाउ। साउंड आवाज निकालो। आवाज ही नहीं निकालती है। शावर हेयर वॉश आवाजें निकालो। ड्रॉप स्प्रे साउंड ओ ब्लो ड्रायर। Oh, so we won. नहीं, Yeah, नहीं, we नहीं। won.
ये बात नहीं, तुमने अगर कहा था अगर 2 points हाँ हाँ अगर हमने गेस नहीं किया तो हम हार गए। ओके हाँ ये ठीक है। You never know. ये क्या? You never know. देखो गर्ल्स, चीटिंग की हद होती है। फैमिली चीटिंग की हद देख के दिया जा रहा है। चीटिंग हो रही है जबकि 2 लेवल हम जीत चुके हैं। मेरा गला जा चुका है। तुम उधर देखो। अल्लाह हाँ एलो क्या होता है? एलो चिप। कम ऑन गौरव यार, अरे यार जीत गए। यार जीत जाएंगे। ओके जीत गए। टाइम स्टार्ट नाउ। बोतल खोली, बोतल ओपन। विनर यार, इतनी बुरी तरह कौन हारता है यार? इतनी बुरी तरह। गर्ल्स हार चुकी हैं और गर्ल्स को जो पनिशमेंट मिल रही है वो बड़ी सिंपल सी है। पनिशमेंट ये है कि गर्ल्स यानी कि इन दोनों को अपने आपसी सहमति के साथ अपने इंस्टाग्राम पे लाइव जाना है अभी। और वो जाए। हाँ वो लाइव जाएंगे और लाइव जाने के बाद वो चीजें बोलेंगे जो हम पीछे से लिख लिख के इनको दिखाते रहेंगे। आप लोगों ने डेफिनेटली, क्योंकि आप जब ये वीडियो यार तुम पता नहीं क्या भी लिख तुम। तभी मजा आएगा। हेलो ये क्या बात हुई? जो लोग इस वक्त आप लोग ये वीडियो देख रहे हो, आप लोग इनका लाइव ऑलरेडी देख चुके होंगे। अब आपको क्लियर होगा कि वो क्यों हुआ था। अपनी जिंदगी से परेशान हूँ। It's my turn. Going for holidays For 1 year. for 1 year. Going for holidays for 1 year. Oh my. One entire year. Upset. My stomach is upset. One, two, three. Having gas problem. Gas problem. Gas problem. Please unfollow him. Bye. Bye. तो गाइस ये था हमारा आज का चैलेंज। इसका नाम था साउंड Sound effect challenge. और इसमें हारी हमारी गर्ल्स। यानी कि एक गेस्ट भी उसमें इंक्लूडेड है। मेरी आवाज गायब हो रही है बीच में। But I want to say कि हमें ये चैलेंज करने में बड़ा मजा आया। बाकी तुम बताओ तुम्हें कितना मजा आया? बिल्कुल बहुत ज्यादा मजा आया और जो पनिशमेंट थी इसमें तो कितना मजा आया। बहुत मजा आया। आज तक किसी पनिशमेंट में मुझे इतना मजा नहीं आया। पाजी, लेकिन मैं मिस कर रहा हूँ इस वक्त। हमको भी लाइव इन देखना चाहिए था यार। क्या क्या कैसा लग रहा होगा, लोग क्या कमेंट कर रहे होंगे। आपको देखने को मिलेगा? हाँ, हम वीडियो में देखेंगे। हाँ, अच्छा अब ये रहा सब्सक्राइब का बटन। Okay. अब बोलो प्लीज फॉलो, अब बोला प्लीज फॉलो, प्लीज सब्सक्राइब, प्लीज सब्सक्राइब, प्लीज शेयर, प्लीज शेयर, प्लीज लाइक प्लीज लाइक एंड ज्वाइन ज्वाइन बटन दबाओ, ज्वाइन बटन दबाओ, मर्चेंडाइज जो खरीदो। बेल है वो भी दबाओ, जो बेल है वो भी दबाओ और फिर मर्चेंडाइज खरीदो। बोल दो। जस्ट इट लाइक दैट ना, मर्चेंडाइज करिए। और गाइस ज्वाइन बटन दबाना अभी ना कुछ हो भूलिएगा। आपको ब्लूपर्स और बिहाइंड द सीन्स की फुटेज वेडनेसडे को देखने को मिल जाएगी। और जिन्होंने ज्वाइन बटन नहीं दबाया हमारी? टेंशन मत लो, आपको अगले वेडनेसडे देखने को मिल जाएगी। सो थैंक यू सो मच अरे, शिवांगी रिकॉर्ड फॉर कमिंग। थैंक यू। I love you always. जाने से पहले 3, 2, 1 go. Read more love. Home Sayang